कर दिए। देखिए वाला हूँ, आपको बताने वाला हूँ आपको, जैसे कि ये अलार्म, जैसे कि 2 टेक्निक आज हम बताने वाला हूँ। यहाँ ये देख लीजिए, आप ये किसी भी जादू के नाम से बोल सकते हैं। देखिए इससे सेटिंग में आने के बाद डेवलपर ऑप्शन पे जाइए, फिर चाहिए डेमो मोड में जाइए, ये ऑन कीजिए, ये ऑन कीजिए। देख लीजिए मेरा तुरंत से 100 हो गया। अब ये बंद कर देता हूँ मैं, ये देखिए 70, ये ऑन करिए, ये दोनों ऑन करना पड़ेगा। बंद करोगे तो सिर्फ ऊपर वाले, ऑन करोगे तो दोनों। पहले ऊपर वाला ओके, ये पहला हो गया। अब दूसरा, ये देखिए चार्ज अलार्म लिखा है, ये चलो चार्ज अलार्म लिखा है, ये देखिए। आपको ये डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर पे जाके। आपको बैटरी % अलार्म सर्च मारना है, यहाँ आ जाएगा। ये ऐसा बना रहेगा ऐप का फोटो, तो वही आना है। नहीं ये गलत है, ये नहीं, ये चार्ज अलार्म, ये हाँ इसमें आ जाना है। वो डाउनलोड कर लिया है, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका है। आपके सामने कुछ ऐसा खुल जाएगा। सेटिंग में जाइए, नीचे सेटिंग है, ये आपको दिखा देते हैं। ये जगह पे देखिए, जगह सेटिंग है, देखिए यहाँ देखिए आप अलार्म सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ अभी फिलहाल 60 रखूँगा। मुझे गेम खेलना है, ऑफर है 60% होने के बाद ही मैं खेलता हूँ। आप यहाँ कितना भी रख सकते हैं। देखिए लो बैटरी अलार्म, यहाँ हो गया फुल बैटरी अलार्म, लो बैटरी। ये कितना में आप रखना चाहते हैं? 15 मैंने रखा है, फिर 15 नहीं रखूँगा। तो अभी मेरे पास अभी बैटरी नहीं है ना, देखिए अभी 18% है, तो 20 हो जाएगा मेरा, तब मैं 20 लो बैटरी रखूँगा। ये अलार्म आप यहाँ सेट कर सकते हैं। देखिए अलार्म टोन, यहाँ है अलार्म टोन, देखिए मैंने रखा है ये रखा, इसमें वही नीचे अलग से रखना पड़ेगा। ये लाइक जरूर कीजिए। 1000 लाइक के बाद मैं आपको फास्ट चार्ज होने का टेक्निक बताऊंगा। प्लीज 100 लाइक आ जाना चाहिए, प्लीज कम से कम 100 लाइक। देख लीजिए उनको हीलियम में रखिए, ज़्यादा अच्छा लगेगा। ये बहुत सारा है, मुझे हीलियम ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए बाय बाय, अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।